तो हेलो दोस्तों, हाय, कैसे हैं आप सब। आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो दोस्तों आज बहुत अच्छा खुशखबरी है, बहुत खुशी की बात है। तो चलिए आप सब बने रहिए और फुल वीडियो देखिएगा, क्या हुआ क्या नहीं हुआ आप लोग को पता चल जाएगा। तो दोस्तों हुआ ये है कि आज प्रिया बोलने लग गई है। मुझे तो बहुत अच्छा लगा, बहुत खुशी मिली कि फिर से प्रिया बहुत अच्छी हो गई और अच्छी बोलने लग गई। तो पता है, जानना चाहते हैं आप लोग कौन बाबा ठीक किए। तो बाबा पता ना कौन सा यूपी में कौन सा बाबा एड्रेस बताए हैं, वही बाबा सही किए हैं। और सच में वो बाबा बहुत चमत्कारी है, बहुत अच्छी बाबा है, क्या है बताए। तो बहुत अच्छा लगा मुझे। हे भगवान, थैंक यू भगवान, थैंक यू बाबा, आप अच्छा कर दिए। प्रिया को फिर से अच्छी हो गई। मैं तो देखकर बहुत परेशान थी, पता नहीं क्या होगा बेचारी के साथ में, लेकिन आप जैसे बाबा मिल गए। तो बाबा कहना चाहती हूँ कि मैं भी बहुत बाबा के पास गई हूँ, बहुत बाबा के पास गई, मतलब कहाँ कहाँ दिखाई सुनाई, लेकिन मेरा समस्या के हल किसी बाबा से नहीं होता है। 1-2 महीना सही रहती हूँ, फिर ऐसे हो जाता है मेरे साथ भी। तो मैं भी बहुत परेशानी झेलती हूँ, मेरे बच्चे, पति, मैं, मतलब क्या ही बताऊँ। अब समझ लीजिए आप लोग, मैं कभी अच्छे से नहीं रहती हूँ। थोड़ा सा मैं जब हनुमान जी की पूजा वूजा करती हूँ, हनुमान जी के पास मतलब उनसे, तो मैं थोड़ा सा सही रहती हूँ, फिर ऐसे हो जाती हूँ। और कोई बाबा देखेंगे तो 1 महीना 1.5 महीना, खूब 1 महीना मुश्किल से मैं सही रहती हूँ। तो काश मैं भी बाबा के पास जा पाती और मेरा दुख तकलीफ बाबा मेरा दूर कर देते। मैं तो आज पहली बार ऐसे बाबा के देखी। मैं इतना सारी बाबा के पास गई हूँ, बहुत सारे बाबा के पास गई, लेकिन सच में ऐसे बाबा नहीं देखी। थैंक यू बाबा, दिल से थैंक यू। काश मेरा भी दुख दूर हो जाता बाबा, आपके पास मैं आ पाती। तो मैं बहुत दूर हूँ तो इसे बिहार से, और रहती हूँ पति के साथ, बच्चे के साथ दिल्ली में। तो यही बात है बाबा, आज प्रिया अच्छी हो गई। कोई कुतिया हरामजादी इतना डेंजर क्या ही बताए कड़ी हुई थी, बाबा आज पूरा खुल के बता दिए। और आज के बाद फिर उसका कुछ चलने वाला नहीं है। जो कड़ी थी उसके पास बाबा ऐसे करे ना, उसके पास दोबारा जाए, उसकी हलचल मचे, उसके साथ ऐसे हो। ऐसे आदमी के साथ में तो ऐसे ही होना चाहिए, मैं तो यही कहूँगी। तो बाबा बहुत अच्छा किए। मैं तो जब देखी बाबा के, मतलब बाबा बात किए और बताए उस हिसाब से, हे बाबा सच में आप जैसे बाबा सारे बाबा होते। अब बाबा 1 रुपया भी नहीं लेते, ऐसे बाबा हैं 1 रुपया भी नहीं लेते और इतना अच्छा से देख देते हैं बाबा भी। हे भगवान, मेरे भी समस्या के कोई दूर कर देता, हल कर देता। मैं तो यही चाहती हूँ। मैं बहुत परेशान रहती हूँ, इतना मतलब क्या ही बताए। हर मतलब इलाज में, बीमारी में, सारे बाल बच्चे, मैं ये नहीं कहूँगी कि मैं दूध काटती हूँ। मेरे बाल बच्चे भी, मेरे पति, कोई भी काम नहीं हो पाता हमारे पास। जब भी कोई सोचती हूँ कुछ काम अच्छा हो, नहीं हो पाता है। शरीर से दूध काटती हूँ और काम भी नहीं बन पाता। तो मैं सोच रही हूँ, जब से देखी हूँ बाबा की, काश मैं भी दर्शन कर लेती, बाबा के चरण में गिर जाती, मेरा तकलीफ कम हो जाता, मेरा दुख दूर हो जाता। और ऐसे ऐसे बाबा बात बताए ना, एड्रेस बताए हैं। और जो दुख कट रहा है, जिसके ऊपर भूत प्यार है, वो ना उसके पूरा खानदान के वो सारा दुख तकलीफ, सारा भूत प्यार जितना है बाबा खींच लेंगे। ऐसे बाबा हैं बहुत। हे बाबा सच में मेरे को मिल जाते ऐसे बाबा। मैं बहुत बाबा के पास गई, बहुत सारे पैसा भी बर्बाद करी, लेकिन कुछ फर्क नहीं पड़ता है। मैं सोचती हूँ कहाँ जाऊँ, लेकिन सच में दुनिया में अभी ऐसे बाबा है ना, चमत्कार दिखा दिए। बिल्कुल प्रिया नहीं बोल रही थी, आज अच्छी हो गई। बहुत अच्छा लगा सुन के। तो थैंक यू बाबा, और फिर से अच्छे से रहना प्रिया, बहुत अच्छा से रखना आप लोग प्रिया को। और भैया आपसे भी बोलना चाहती हूँ, अमरनाथ भैया आपसे भी बोलना चाहती हूँ, आज से आप ध्यान रखिए और इधर उधर आप लोग ध्यान रखिए उसके प्रिया को, और इधर उधर कोई मतलब देखभाल कीजिए, इधर उधर ना जाए, कोई उसके आसपास ना आए, बस अच्छे से रहे। मैं तो यही कहती हूँ। और जो हम हरामजादी कुतिया करी है ना, क्या ही बताए, वो तो जल के राख हो जाए। ऐसे आदमी की मैं ऐसे बोलती हूँ, जो कुतिया हरामजादी दूसरे के देख के जलती है, दूसरे के ऊपर टोना टोटकी करती है ना, उसके
उसके सामने बाबा ऐसे करो ना कि जड़ के भस्म हो जाए, उसका आँखें भड़क जाए। मैं तो यही कहती हूँ, आँख फूट जाए उसका। मैं तो यही आशीर्वाद देती हूँ, यही बोलती हूँ। सच में ऐसे बाबा मिले ना कि जो दूसरा के बेटी के दूसरा के सताती है ना, दूसरे के ऊपर टोना टटकी करती है, देख के जलती है, उसको जला के भस्म कर देते। ऐसे बाबा मिलते, मैं तो यही सोचती हूँ। ऐसे बर्बाद, ऐसे सताते हैं, ऐसे लोग के डहकाते भोकाते हैं, ये अच्छी बात होता है? तो ऐसे बाबा हर एक जगह मिल जाते हैं ना, हर एक इंसान को मिल जाते हैं। तो ऐसे दुख तकलीफ कोई नहीं करता। आप पता ना बाबा, आप भी हैं इस कलयुग में। मैं तो ये कहूँगी, आप बहुत अच्छे हो बाबा। काश मेरा भी समस्या के हल हो जाता, मैं भी दुख से उभर जाती। ऐसे मैं देखती हूँ, ऐसे मैं वीडियो बनाती हूँ, तो आप लोग सोचते होंगे कि मैं बहुत परेशानी झेली हूँ, मैं कहाँ कहाँ नहीं दिखाई हूँ, बहुत दिखाई हूँ, लेकिन कुछ फर्क नहीं पड़ता है। बस थोड़ा सा 1-1.5 महीना, 1 महीना सही रहूँगी, फिर ऐसे होता है हमारे साथ। तो थैंक यू भगवान, ऐसे बाबा अभी भी है। काश हर जगह ऐसे बाबा होते, कोई दुख नहीं करता। मैं तो सोचती हूँ, जब भी घर जाती हूँ गाँव पे, तो सोचती हूँ कि मैं अच्छा से दिखा लूँ, अब इस बार अच्छी हो जाऊँगी, इस बार हमारा सब कुछ सही चलेगा। लेकिन नहीं, कुछ नहीं। दवाई भी चलाती हूँ, कोई काम नहीं करता है। बस भगवान से थोड़ा दुआ करती हूँ, हनुमान भैया मेरा थोड़ा साथ देते हैं। मैं अभी तक बच्ची हूँ और सही चल रहे हैं। जो भी दुख तकलीफ होता है हनुमान भैया से बताती हूँ। तो चलिए देखते हैं, काश ऐसे बाबा मिल जाए मेरे को भी, मेरा तकलीफ कम हो जाए, मेरी ज़िंदगी में खुशियाँ आए, बस यही कहूँगी। और फिर से खुशी मिले, अमरनाथ भैया को, प्रिया को ढेर सारी खुशियाँ मिले, उनके झोली भर जाए बाबा की कृपा से, फिर से अच्छा रहे, फिर से उनका सही सलामत ज़िंदगी चले, उन लोग का जोड़ी बना रहे। बस मैं यही दुआ दूँगी। तो भैया आप सही से रखना और सतर्क रहना भैया, बस यही बोलूँगी। बहुत कलेजा फटता था देख के आप लोग को, क्या ही बताया। जब आप लोग रोते थे ना, तब बहुत कलेजा फटता था। मैं सोचती थी काश कहीं ऐसे बाबा मिलते, प्रिया को अच्छा कर देते, उसकी आवाज़ आपस ला देते, वो सारा तकलीफ बता पाती। तो सच में भगवान है, मिल गए ऐसे बाबा और प्रिया सही हो गई, तो बहुत अच्छा लगा। तो मैं यही कहना चाहूँगी, बस थैंक यू भगवान। अब अच्छा से रहना आप लोग, बहुत अच्छा से रहना, सतर्क रहना, बस यही कहना चाहूँगी। बहुत बहुत बात बताए हैं बाबा, क्या ही बताए। मैं उतना नहीं बता पा रही हूँ और नहीं बताना भी चाह रही हूँ। बहुत खतरनाक बाबा बात बताए। तो थैंक यू बाबा। आप जैसे हर एक दुनिया में हर एक जगह बाबा मिल जाते हैं। और इस बाबा में एक खासियत है, 1 रुपया भी नहीं लेते और बाबा सही सलामत कर देते हैं। तो ऐसे बाबा होते हैं जो बाबा पैसा नहीं लेते हैं, उनका दुआ और सब कुछ काम करता है ऐसे बाबा का। मैं इसे, तो चलिए दोस्तों, मैं भी घर जाने वाली हूँ, तो देखती हूँ क्या होता है। कहीं मैं बहुत दुख तकलीफ झेलती हूँ यहाँ पर, मतलब हर एक महीना में ऐसे होता है हमारे साथ, कोई अच्छा नहीं जाता है। मुझे देख के जलने वाले बहुत हैं, मेरे ऊपर भी टोना टटका, मेरे पति ऊपर, मेरे बच्चे ऊपर बहुत होता है। तो हाथ जोड़ के लोग से माफ़ी मांग रही हूँ कि आज के बाद आप लोग भी सही से रहिए और किसी को टोना टटका मत कीजिए और सुधर जाइए, बस तो दुनिया सही हो जाएगा, चलने लग जाएगा। अपने जैसे सारे कोई के मानोगे ना, बहुत अच्छा होगा। थैंक यू बाबा। प्रिया को, उसके आने वाले बच्चों को बचा लिए और सही सलामत रखना, आपके दुआ हो उसको दोनों पे और उनके पर। मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट करना और बताइएगा मैं सही बोली हूँ या क्या बोली हूँ। आप लोग मेरे विचार से सहमत हो या नहीं हो, प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। और चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।